क्या आप जानते हैं बिल्ली पालने से हमारे जीवन में क्या क्या बदलाव होते हैं? फॉरेन एक्सपेरिमेंट से पता चला है कि बिल्ली पालने से कई लोगों का डिप्रेशन दूर हुआ है और यहाँ तक कि साइंस के मुताबिक ये पता चला है कि बिल्ली के आवाज से सुस्ती और थकावट दूर हो जाती है और ये भी कहा गया है इनकी फ्रीक्वेंसी से हार्ट अटैक का खतरा भी कम हो जाता है। बच्चों को बिल्लियों के करीब होने से एलर्जी और दमा का खतरा कम हो जाता है। और आप लोग सुनकर हैरान हो जाओगे कि हर एक बिल्ली का चेहरा बाकी जानवरों से काफी सुंदर होता है। अगर आपके पास बिल्ली है तो उस बिल्ली का नाम कमेंट में बताएं।